हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक बॉम मुकेश। दोस्तों यह वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल और इम्पोर्टेंट होने वाली। इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके भी Vivo Y56 5G की फ़ोन में दोस्तों वॉल्यूम प्रॉब्लम है, आवाज़ कम आती है, तो आप साउंड को बढ़ाना चाहते हो, वॉल्यूम से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, सारी प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए आपको दिखाते हैं क्या आपको करना है और आप अपने फ़ोन में वॉल्यूम प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पे हम सारा कुछ क्लियर कर देते हैं, एकदम बिल्कुल आपको यहाँ पे शुरू से बताएंगे। सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में आना है। सेटिंग में जैसे आप लोग आ जाते हो, यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आपके स्क्रीन पे देखने को मिल जाता है। सबसे आसान तरीका, आपको ऊपर सर्च बार मिल जाता है, आपको ऑप्शन को ढूंढने की ज़रूरत नहीं रहेगी। आपको इस सर्च बार पे क्लिक करना है। सर्च बार पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है मोनो, MONO। मोनो लिख के आप लोग सर्च करते हो तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोनो ऑडियो का। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे थर्ड ऑप्शन है, कहीं भी ये ऑप्शन मिल जाए मोनो ऑडियो का, इस पर आपको क्लिक करना है। जिससे आप मोनो ऑडियो के ऑप्शन पे क्लिक करते हो, फर्स्ट ऑप्शन है मोनो ऑडियो का। अगर ये ऑप्शन आपके फ़ोन में बंद है तो पहले तो आप लोग इस ऑप्शन को ऑन करिए। ये ऑडियो प्लेइंग के लिए आप देख सकते हैं, कंबाइन चैनल व्हेन प्लेइंग ऑडियो, तो इस ऑप्शन को आप लोग ऑन कर दीजिए। ऑन करने के बाद यहाँ पे वीडियो ऑडियो में दोनों में लगभग वर्क करता, भले ही यहाँ पे ऑडियो दिया है। और यहाँ पे ऑटो बैलेंस ऑडियो बैलेंस है, आप लोग इसको लेफ्ट में करके देखिए। अगर आपके फ़ोन में लेफ्ट में करने से साउंड ज़्यादा अच्छा बेटर रहता है तो आप लेफ्ट में रहने दीजिए, वरना आप राइट में कर दीजिए एकदम लास्ट में। तो यहाँ पे आप देखिए, अगर राइट में करने में आपके फ़ोन में वॉल्यूम ठीक आता है तो यहाँ पे राइट में रहने देंगे, वरना आप यहाँ पे बीच में कर दें। यानी तीनों पोजीशन आप चेक कर लीजिए, आपके फ़ोन में कौन सी पोजीशन सही पड़ रही है, वहाँ पे आप करके छोड़ दीजिए, आपकी वॉल्यूम प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।